अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक व कमेंट्स जरूर करें। आपका अपना चैनल ट्रू मीडिया। विश्व पुस्तक मेले में बारिश और ठंड भी पुस्तक प्रेमियों के कदम नहीं रोक पाई। मौसम खराब होने के बावजूद भी 8 जनवरी को मेले में भीड़ देखी गई। पुस्तकों की खरीद के लिए अभिभावक अपने बच्चों के साथ मेले में आए। अधिकांश बड़े प्रकाशक ही नहीं बल्कि पुस्तक प्रेमियों की भी भीड़ नजर आई। पुस्तक मेले में पुस्तकों का लोकार्पण जारी है। दोस्तों, आपसे मिलवाते हैं देश के साहित्यकारों, लेखकों, पाठकों और प्रकाशकों से। मैं डॉक्टर हरीश अरोड़ा दिल्ली विश्वविद्यालय के पीजीडीएवी महाविद्यालय सांध्य में पिछले 20 वर्षों से हिंदी साहित्य में अध्यापन कर रहा हूँ। मैं हर वर्ष पिछले कई वर्षों से लगातार मैं इस पुस्तक मेला में भी आता हूँ और दिल्ली पुस्तक मेला में भी आता हूँ। हर वर्ष आने के बाद कुछ नया मिलता है। इस बार सबसे अधिक अच्छा है मुझे ये लगा कि बहुत सारे नए प्रकाशकों को हमने यहाँ पर देखा है और नए प्रकाशकों के पास नए रचनाकारों की जो रचनाएं हैं उन्हें पढ़ने का अवसर मिल रहा है। समस्या ये है कि हम नई पीढ़ी को बहुत कम पढ़ते हैं और मुझे लगता है कि नई पीढ़ी को पढ़े बिना हम हिंदी साहित्य के इतिहास को गंभीरता से समझ नहीं पाएंगे, ना ही समकालीन कविता के दौर को गहराई से समझ पाएंगे। मैं चाहूँगा, सभी दर्शकों से चाहूँगा, जो ट्रू मीडिया के जितने दर्शक हैं उनसे भी चाहूँगा कि वे नए रचनाकारों को जरूर पढ़ें ताकि हम नई पीढ़ी के साहित्य को समझ सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अशोक पांडे शिक्षा के क्षेत्र में विगत 30 वर्षों से कार्य कर रहा हूँ और विश्व पुस्तक मेले से मेरा बड़ा पुराना संबंध है। यहाँ आकर एक बड़ा सुख मिलता है, बड़ा आनंद आता है और हर वर्ष कुछ नई नई चीज़ें यहाँ पे होती हैं। और पिछले कुछ वर्षों से मैं एनबीटी से भी जुड़ा हूँ, तो उनके जो ऑथर सेशन हैं, जो देश भर से और विदेशों से भी लेखक, कवि, कवित्रियाँ आती हैं और अपनी अपनी नई नई रचनाओं के बारे में बताती हैं, उससे एक जीवन में, समाज में, हर क्षेत्र में क्या क्या हो रहा है इसके बारे में एक जानकारी मिलती है। तो मैं इसको इस रूप में देखता हूँ कि विश्व पुस्तक मेला एक नया उत्साह पैदा कर देता है और इसीलिए हर बार इस पुस्तक मेले का कम से कम मैं तो बड़ी प्रतीक्षा करता हूँ। धन्यवाद। डॉक्टर विवेक गौतम साहित्यिक संस्थाओं से जुड़ा हूँ और साहित्य की सेवा भी कर रहे हैं उद्भव संस्था के सहयोग से। और आज इत्तेफाक से आप ओम प्रकाश प्रजापति जी इसमें मिल गए हैं पुस्तक मेले में, तो हमारा सौभाग्य है कि हम दूर तक पहुँच पाएंगे। आज एक काव्य गोष्ठी थी हॉल नंबर 8 में ही और वर्तमान जो कविता का जो वर्तमान है उस पर चर्चा थी। तो हरीश अरोड़ा जी थे हमारे साथ में, लक्ष्मी शंकर वाजपेयी जी थे और सुभाष चंद्र जी वगैरह, सभी ने बहुत अच्छी कविताएं और अपनी गज़लें सुनाई और वर्तमान और भविष्य उज्ज्वल है कविता का, इसी विषय पर बात हुई। और मेला तो हमेशा बच्चों के लिए और युवाओं के लिए, बुजुर्गों, सबके लिए एक ऊर्जा लेके आता है, एक नई चेतना लेके आता है। हर बार कुछ नया होता है तो बहुत ही खुशी होती है और जब आप जैसे मित्र मिल जाते हैं तो और भी ज़्यादा खुशी होती है। मैं नए साल की और पुस्तक मेले के अवसर पर हमारे बहुत ही प्यारे चैनल ट्रू मीडिया को बहुत बहुत हार्दिक बधाइयाँ देता हूँ। डॉक्टर शंभू पवार चिड़ावा राजस्थान से आया हूँ। मैं पुस्तक मेले में करीब 5-7 साल से आ रहा हूँ लगातार। इस बार भी बहुत अच्छा लगा मेले में आके। कुछ नए प्रकाशन भी आए, नए रचनाकारों की रचनाएं भी, पुस्तकें भी देखने को मिली। बहुत अच्छा लगा। जर्नलिस्ट भाइयों से मिलने का मौका मिला, कोई साहित्यकारों से भी, लेखकों से भी मिलने का मौका मिला, उनसे कुछ साहित्यिक बातें भी, चर्चा भी हुई। बहुत अच्छा लगा मेले में आकर। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। मैं विजय लक्ष्मी शर्मा और विश्व पुस्तक मेले में वैसे तो मैं कई सालों से आ रही हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारी बच्चे भी साथ में आए हैं तो अपनी अपनी किताबें सब खरीदते हैं क्योंकि हम सब को पढ़ने का शौक़ है। पर इस बार ज़्यादा अच्छा इसलिए लग रहा है क्योंकि मेरी अपनी किताब भी यहाँ पर रखी हुई है। हाँ, तो इसलिए इस बार बहुत अच्छा लग रहा है। और अभी नया प्रकाशन देखेंगे जगह जगह कि कहाँ क्या नया आया है। पढ़ने का शौक़ है तो आपको पता ही है कि हमें तो फिर किताबें तो लेनी ही लेनी है। और आपका बहुत बहुत आभार कि आप यहाँ पर सबको अपने उनकी जानकारी ले रहे हैं और अपने खुशियाँ बिखेर रहे हैं। ट्रू मीडिया का बहुत बहुत धन्यवाद। संजीव सक्सेना बिकल फ्रॉम नोएडा से आया हूँ। पुस्तक मेला में पहली बार यहाँ पर आया हूँ और बड़ा अच्छा लगा आने पर। और ट्रू मीडिया के माध्यम से अन्य प्रकाशन को मुझे देखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और इसी के बाद मैं चाहता हूँ कि सब लोग यहाँ पर आकर पुस्तक मेला का आनंद लीजिए और बड़े साहित्यकारों को पढ़िए। और मैं यही चाहूँगा, सबसे निवेदन करना चाहता हूँ। मेरा नाम है गोपाल गुप्ता, मैं दिल्ली से हूँ और आज हम मैं ट्रू मीडिया के साथ विश्व पुस्तक मेला में
यहाँ पे मैं पहली बार आई हूँ। कई वरिष्ठ साहित्यकारों को सुनने का, समझने का मौका मिला है। मेरा मानना है नई पीढ़ी को लिए यदि कुछ लिखना है, बुनना है तो सुनना जरूरी है। सभी से ये आग्रह है, यहाँ आए और पुस्तकें पढ़ें और समझें ताकि हम नया लिख सकें। धन्यवाद। मैं मुकेश दुबे सीहोर मध्य प्रदेश से यहाँ पुस्तक मेले में आया हूँ। लगभग हर साल आता हूँ, लेकिन इस बार आज पता नहीं क्यों, शायद मौसम ख़राब होने की वजह से यहाँ भीड़ उतनी नहीं दिख रही है जितनी होना चाहिए। बाकी सभी परिचित चेहरे मिल रहे हैं, जो प्रकाशन जो आए हैं सभी लोग हैं, और उम्मीद करता हूँ कि ये पुस्तक मेला हर साल की तरह अपनी उम्मीदों पर खरा उतरेगा और इसी तरह से हिंदी और दूसरी भाषाओं में जो साहित्य सेवा हो रही है उसको यूं ही निरंतर आगे चलाता रहेगा। धन्यवाद। मैं पवन अरोड़ा दिल्ली से आज विश्व पुस्तक मेले में अपने मित्रों से मिलने आया हूं और यहाँ के हालात बहुत बुरे हैं वर्षा के कारण। मौसम भी बुरा है और हालात भी बुरे हैं। जिस तरीके से साहित्य नीचे की ओर जा रहा है उसमें हमारे कुछ मित्र भाई प्रकाशक प्रकाशन वाले लगे पड़े हैं कि अपनी हिंदी को कैसे आगे बढ़ाया जाए। मैं उनको ढेरों शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद। ये जो पुस्तक मेला है ये यकीनन मेरे लिए व्यक्तिगत रूप से तो इतना लाभान्वित करने वाला है कि मुझे जो प्रचार और प्रसार यहाँ मिला है, यहाँ जितने भी यानी लोग आ रहे हैं वो मेरे हित में तो बहुत है, बहुत चमत्कृत। और यहाँ तो एक समझ लें कि पुस्तकों का तो ये इतना बड़ा देवालय है कि इसकी तो कल्पना ही नहीं की जा सकती। बड़ा बधाई के पात्र हैं एनबीटी और यहाँ के आयोजक कि जो इन्होंने ये इतना बड़ा कार्यक्रम संपन्न कराया है। मैं साधुवाद देता हूँ उन्हें बहुत। मेरा नाम सरफराज अहमद, मैं दिल्ली से हूँ और शायरी में रुचि रखता हूँ, इसलिए मैं यहाँ प्रगति मैदान आया हूँ। यहाँ मैंने देखा सर्वेश चौधरी साहब की जो किताबें हैं वो बिल्कुल यहाँ अनमोल स्टॉल है, जिसके अंदर ये देखा जाता है कि एक ही कवि की 99 बुक्स जो हैं वो यहाँ पर हैं और बहुत दिल खुश हुआ। मेला भी बहुत अच्छा है और आपके माध्यम से मैं ये कहना चाहूँगा कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा ये अगर मैसेज पहुँचे और लोग इसे पढ़ें तो बहुत लाभान्वित होंगे। मैं प्रमोद शर्मा सर दिल्ली से हूँ और दादा का शागिर्द हूँ सर्वेश चंद्रोसी जी का, जिनकी 99 पुस्तकें 6 साल में आ चुकी हैं। इतना बड़ा काम और पुस्तक मेले के माध्यम से जो प्रचार प्रसार मिल रहा है उस्ताद जी को, उससे बड़े खुश हैं। और इतना बड़ा समुंदर किताबों का देख के हम जैसे लेखकों को या पढ़ने वालों को तो समझ ही नहीं आता कहाँ से क्या खरीदें क्या देखें। धन्यवाद आयोजकों का, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं भारतीय थल सेना का भूतपूर्व सैनिक कमांडो समोद सिंह फरीदाबाद से आया हूँ और आज पुस्तक मेला में आके बहुत अच्छा लगा। ज़्यादातर मैं पूरे पुस्तक मेला में घुमा हूँ, सभी स्टॉलों पर गया हूँ, तो बड़ी खुशी की बात ये रही कि जो हमारा युवा वर्ग है वो युवा वर्ग बहुत ज़्यादा पुस्तकों के प्रति आकर्षित होता जा रहा है। मैंने ज़्यादातर देखे हैं लोग कहते हैं कि पुस्तक लोग कम खरीद रहे हैं, लेकिन आज मैंने जब मेले में देखा है तो युवा वर्ग पुस्तकों को बहुत ज़्यादा खरीद रहा है और ये अच्छी बात है। और जो हमारा वर्तमान जो वर्तमान पुस्तकें हैं इस आधुनिक काल की वो बहुत ज़्यादा बिक रही हैं और ये देख के बड़ी खुशी होती है और उम्मीद करता हूँ कि आगे भी हमारे जितने युवा वर्ग हैं जो पुस्तकों के प्रति आकर्षित होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम डॉक्टर स्वदेश सिंह चरोरा है। यहाँ पुस्तक मेले में बस एक कमी खल रही है, बाकी तो सब चीज़ें ठीक है, लेकिन हिंदी की किताबों की बड़ी अल्पता न्यूनता दिखाई दे रही है। हिंदी के स्टॉल कम हैं और बशर्ते कि अंग्रेजी के स्टॉल ज़्यादातर घूमे काफ़ी हैं, लेकिन हिंदी की 12A के उसमें भी गए हैं जी। 12A में भी आपको हिंदी की कमी महसूस हो रही है? कुछ जगह है NCERT वगैरह लगी हुई हैं, लेकिन हिंदी की स्टॉल कम है और लोग रुचि भी अंग्रेजी में ही ले रहे हैं और हिंदी की किताबों के पास शून्यता छाई हुई है। थैंक यू, शुक्रिया। मैं गगन स्वर पत्रिका का संपादक AK मिश्रा। आज पुस्तक मेले में मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। हालांकि भीड़ भाड़ बहुत काफ़ी कम है क्योंकि बरसात का समय है। अभी 2 दिन पहले हमारा भी यहाँ एक कार्यक्रम था, कुछ पुस्तकों का लोकार्पण हुआ हमारे पब्लिकेशन गगन स्वर बुक्स द्वारा और आज हमने सोचा कि अब फ्री हो गए हैं तो थोड़ा घूमा जाए, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। काफ़ी कई देशों से लोग भी यहाँ आए हुए हैं, मीडिया के लोग आए हैं, आम जनता भी आई हुई है। लेकिन भीड़ जो होनी चाहिए बारिश की वजह से आज वो भीड़ नहीं दिखाई दे रही है। होने के बावजूद हाँ, बिल्कुल सही बात है। विश्व पुस्तक मेले में पूरा
आनंद आ रहा है। कहाँ से हैं आप? दिल्ली से आया हूँ। आपका शुभ नाम? जय सिंह आर्य। कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है। क्या ठंडा ठंडा ठंडा। क्या आपको यहाँ जो पर्याप्त पुस्तकें हिंदी की सारी उपलब्ध हो रही हैं? लगभग सभी पुस्तकें उपलब्ध हैं यहाँ पर, अधिकतर। और प्रकाशकों को, पाठकों को कुछ कहना चाहेंगे? पाठकों को यही है कि वे पुस्तकें पढ़ें, उनमें कुछ देखें कि किस प्रकार से एक लेखक, एक कवि उनको जीता है और रचना तैयार करता है। उनमें आम आदमी की पीड़ा का ही दर्द समाहित होता है। तो आम आदमी को, सभी को इन पुस्तकों का रसास्वादन करना चाहिए, पढ़ना चाहिए उनको, और प्रकाशकों को चाहिए कि वे जो है अपनी पुस्तकों का मूल्य थोड़ा कम करें, ताकि सभी खरीद के, हाँ, जिससे आम जनता पर ज़्यादा बोझ ना पड़े, वो भी उसको खरीद कर पढ़ सके। थैंक यू सर, शुक्रिया। मैं सरोज शर्मा दिल्ली से हूँ और पुस्तक मेले में हर वर्ष आने का रहता है यहाँ पर। और जो देखने में आता है, मुझे जो दिखता है कि एक तो प्रकाशक वर्ग की भीड़ बढ़ती जा रही है, होड़ बहुत है छापने छपाने की और साझा काव्य संग्रहों की और उन सब की। जो एक साहित्य शब्द है, जिसमें साहित्यिक शब्द, साहित्यिक जो भाषा, उसमें भाषा भी सम्मिलित हो जाती है कि हमारी भाषा कितनी साहित्यिक हो, कैसे शब्द हों, उसमें शब्दों का चयन और वो, और दूसरी तरफ वो भाषा जो आम जन तक पहुंचती है साहित्य के माध्यम से। तो दो चीज़ें मैं देख के चलती हूँ, तो दोनों की ही आवश्यकता रहती है। हिंदी को भी साथ में बनाए रखना है और उधर अंग्रेजी को, युवा वर्ग का तो निश्चित रूप से अंग्रेजी साहित्य के प्रति रुझान रहता ही रहता है। और दूसरी बात ये है कि जो आजकल जो इस बार का है, थोड़ा सा कुछ तो मौसम ने वो कर दिया है आज के, विशेषकर आज के दिन के लिए। और इस बीच में जो बच्चों का साहित्य है वो बहुत आया, मैंने पिछली बार भी बहुत देखा था। और बच्चों के अंदर स्कूल्स वाले जो उनके अभिभावक हैं, बच्चों को लेकर आते हैं और पुस्तकों को वो बहुत खंगालते हैं, देखते हैं, ऐसा मेरा अनुभव है। और बाकी सारे हमारे जान पहचान के यहाँ प्रकाशक जो हैं, हम उनसे मिलते हैं, जुलते हैं, स्टॉल्स पर आते हैं और हर वर्ष की भांति बहुत अच्छा लगता है। एक अलग दुनिया लगती है कि जहाँ हम जो जीते हैं वो हम छपा हुआ यहाँ पाते हैं और उसे हम पढ़ते हैं और फिर अगले हमें प्रेरणा मिलती है कि हम नया कुछ सृजन करें। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक व कमेंट्स जरूर करें। आपका अपना चैनल ट्रू मीडिया।